बात बात रब तला के नाम की आ जाए जब बात रब तला की आ जाए फिर पीछे कुछ रह गया कुछ भी नहीं रह गया हम सिर्फ और सिर्फ ये वो करते हैं ना कि हजरत जी अगर हाँ, अभी, अभी मेरी बात सुनिए ना जी तो आप पहले ना ये, ये मैं, मैं बता रहा हूं कि अब ना लोगों की सोच इस तरह की है यहां से बात सुनिए ना तो घर जाके ना पहले मौत के फरिश्तों को करेंगे फोन ये सीरियस होके सुनिएगा ये बात बड़ी अजीब सी है मौत के फरिश्ते को फ़ोन करेंगे और उससे ना दस साल का परमट लेंगे कि दस साल तूने तो मेरे पास नहीं आना ठीक है ना जी मैं अपने आप को सुधार लूँ अभी मैं बयान सुन के आया हूँ कल से नमाज भी शुरू कर लूँ अभी मैं बयान सुन के आया हूँ रब तला पर यकीन और भरोसा भी कल करूँगा और मौत के फरिश्ते को कह दिया कि तू तो दस साल ना आए ऐसा होता है नहीं ना होता जाके देखे कब्रिस्तान भरे पड़े हैं ऐसे लोगों के साथ जो रात को सोए थे ये नियत करके सुबह उठेंगे तो नमाज़ पढ़ेंगे कोई नहीं फुर्सत मिली ऐसे हज़ारों लोग कब्रिस्तान में दफन हैं जिन्होंने ये नियत की थी कि आज शादी है आज दाढ़ी बनवा लेते हैं कल से दाढ़ी रख लेंगे कोई नहीं मौका मिला हजरत जी बेवफाइयाँ तो हम कर रहे हैं ना जब रब ताला ने हमें फरमा दिया जब आकर मनह सलातम का फरमान आ गया तो उम्मती पर लाजिम है कि उस बात को माने तो उस बात को मान के देख फिर देख तेरे वारे नियारे ना हो फिर तो आके मुझसे पूछे तो रब तला पर यकीन करके देख जब भी तुझे कोई परेशानी हो तो रब तला के रास्ते पर दे रबाली देगा तुझे ये अपनी आजमाई चीज़ है हजरत जी मैंने आपको ये बात पहले भी किया फिर कर रहा हूँ कि हज़रत जी तावीज़ करने मुझे भी बड़े आते हैं मुझे हर चीज़ का पता है लेकिन हम नहीं करते हमारे पास कुरान मजीद मौजूद है हम क्यों भागे उन चीज़ों के पीछे कुरान मजीद हमारे पास मौजूद है और दुख की बात है हज़रत जी कुरान मजीद अलमारी में रखे रखे ना जी ज़ीफ़ हो जाते हैं दीमक खा जाती है हमने खुद देखे मस्जिद में रख जाते हैं कुरान मजीद हमने खुद देखे हैं बड़े बड़े तोड़े भर के रख जाते हैं ये जी अम्मा ने घर सफाई की है ये कुरान मजीद शहीद हो गया ये इसको दीमक खा गए ये मस्जिद में छोड़ के हमने खुद देखे हैं दिल खून के आसुर होता है ये मुसलमान है और अपने नबी के ऊपर नाजिल हुई किताब का हशर ये किया है तो फिर जब हमने कुरान मजीद के साथ ये किया तो फिर हालात भी तो आपके सामने हैं ना हालात भी हमारे सामने हैं अलमुख्तर एक माई साहबा कुछ भी पढ़ी लिखी नहीं थी कुछ भी नहीं पता था उसको उसका बेटा फ़कर की हालत में गुरबत की हालत में किसी न किसी तरीके मुल्क से बाहर चला गया वो हर महीने ना एक लिफाफा भेजता था और वो कहती थी माशाल्लाह मेरे बेटे का खाता आया है उसको चूम के ना ऊपर रख देती थी हर महीने खाता आता था लिफाफा होता था उसको चूम के मेरे बेटे का खाता आया मेरे बेटे ने इसको लिखा होगा हर महीने लिफाफा आता उसको चूम के ऊपर रख देती खोलती नहीं थी और लिखा हुआ मिलता है कि वो औरत की वजह से भूख की वजह से अफलास की वजह से उसकी मौत वाकई हुई वो मर गई तो फिर जब उसका जनाजा हुआ ना उसके बाद जब घर देखा गया तो ऊपर वाली अलमारी पर ना कुछ लिफाफे रखे हुए थे जब उनको खोल कर देखा गया ना उसमें कोई खात नहीं था उसमें पैसे थे लेकिन उसको पता ही नहीं था वो चूम के ऊपर रखती रही और ख़ुद भूख की वजह से मर गई आज मुसलमानों की भी हालत यही है कुरान मजीद में जो कुछ है वो हमें पता ही नहीं है हम चूम के बस ऊपर रख देते हैं हम भागते हैं दुनियादारों के पीछे और फिर हालात सामने हैं तो क़ुरान मजीद को खोल कुरान मजीद में वो वो भी सूरतें हैं कि अगर रिजक की कमी हो ना सूरत पढ़ हजरत जी रबाली वहाँ से देगा जहाँ पर तेरा यकीन भी नहीं है कुरान मजीद को हमने रख दिया साइड पर हमने फेसबुक को पकड़ लिया हमने इंटरनेट को पकड़ लिया कुरान मजीद को छोड़ दिया कुरान मजीद के साथ दिल लगा के देखो रब ताला पर अपना यकीन करके देखो जब भी कोई मुश्किल आए ना हजरत जी इस यकीन और ईमान के साथ इस इस बारगाह में आकर दुआ करो दुआ बारी तू ही हमारा रब है तुझसे हम मांगेगे और तू ही हमें देगा और रब तला फरमाएगा ये सारी परेशानियाँ ख़त्म हो जाएंगी मायूसियाँ ख़त्म हो जाएंगी टेंशनें ख़त्म हो जाएंगी कारोबार की बंदिश खत्म हो जाएगी तवीज़ धागे खत्म हो जाएंगे सब कुछ खत्म हो जाएगा तू इस बारगाह में आ जा तो इस बारगाह में आकर सिद्ध के दिल से अपने रब से मांग ले तो ये रब तला बेनियाज़ कर देगा हर चीज़ से ये हमारा यकीन ईमान और एतकाद होना चाहिए और इत्माद होना चाहिए रब तला की ज़ात पर फिर रब तला हमें नवाजेगा फिर हमें परेशानी का सामना नहीं करना पड़ेगा तो ये चीज़ें अपने जहन में जहन नशीन फरमाएँ कि जब भी कोई मुश्किल ना किसी और के पास नहीं रब तला की बारगाह में आए जब भी कोई मुश्किल वक़्त आ जाए नमाज में इजाफा कर दें नवाफिल में इजाफा करें उस वक़्त उठें जब कोई नहीं देख रहा जब भी मांगने की बार यह ना बजाय इसके कि आप दुनियादार से मांगें आप रब तला की बारगाह में आके रब तला से मांगें रब तला आपको बेनियाज कर देगा रब तला अपने बंदों के साथ मोहब्बती बेपनाह फरमाता है वो तो फरमाता है कि हम तो माइल बकरम हैं कोई साइल ही नहीं है हम तो देने के लिए तैयार हैं कोई मांगने वाला ही नहीं है रास्ते भी हैं लेकिन रास्ते पर चलने वाला कोई नहीं है राह दिखलाएं किसको कोई राह रवे मंजिल ही नहीं है कोई इस रास्ते पर चलने वाला ही नहीं है कोई पूछने वाला ही नहीं है कोई हमसे मांगने वाला ही नहीं है बिना मांगे इतना कुछ मिल रहा है जब मांगेंगे फिर क्या होगा हजरा जी फिर तो किसी के पास जाने की जरूरत भी नहीं पड़ेगी अलमान वाला हफीज आज हम सूद में भी घिर चुके हैं अलमान अमान वाल हफीज आज हमारा कारोबार बगैर झूठ के भी नहीं चलता आज हमारा कारोबार बग़ैर धोखे के भी नहीं चलता आज हमारा कारोबार जो है ना हज़रत जी उस चीज़ पर यकीन के बग़ैर चलता ही नहीं है। हम उस चीज़ पर यकीन करते हैं झूठ पे यकीन करते हैं धोखे पे यकीन करते हैं सूद पे यकीन करते हैं लेकिन रब तला पे यकीन नहीं करते फिर हालात आपके सामने हैं अल्लाह नबुज़त हम सब को हिदायत अता फ़रमाए आमीन वमा